আমি শুরু করেছি, সাবজেক্টটা হচ্ছে উইথ মাই ডলস। তো এটা আমার একটা নতুন সাবজেক্টের উপর, ফার্স্ট সাবজেক্ট উপর কাজ হয়েছে। এটা ফিগারেটিভ কম্পোজিশন আছে, আর একটা ছোট বাচ্চা তার ডলটা তার কাছে খুব প্রিয়, ছোট বাচ্চা মেয়ে তার ডলটা তার কাছে খুব প্রিয়, তো ডলের ওপর বেস করে কাজটা আছে। তো এই সিরিজে এটা ফার্স্ট কাজ আছে, উইথ মাই ডলস এটা নাম্বার ওয়ান কাজ। এর আগের সিরিজ যেটা আমি করেছিলাম চেজের ওপর ফিগারেটিভ কাজ, সেটা আপনার কিছু ছবি আমি আপনাকে মানে সাইটে ডাউনলোড করেছি, কিছু ছবি আমি আরও ডাউনলোড করবো, কিছু ছবি আরও দেখতে পাবেন আমার ভিডিওতে। তো আমার ছবি সম্পর্কে আপনার মতামত জানান, ছবি আপনারা কেমন লাগছে, কী ধরনের কাজ আপনারা পছন্দ করেন। আমি টোটাল রিয়েলিস্টিক ফিগারেটিভ কাজ করি। আপনাদের যাবতীয় ডিমান্ড, আপনাদের যদি কোনো অর্ডারের কাজ থাকে বা আপনার যদি কোনো পোর্ট্রেট পেন্টিং করাতে চান, আপনাদের রিলেটিভ, আপনার বাবা মা বা আপনাদের কোনো রিলেটিভের ছবি যদি আপনি বানাতে চান বা ওই ধরনের কোনো অর্ডার করাতে চান, আমার সঙ্গে যোগাযোগ করবেন, আমি আপনার কাজ করে দেবো। ঠিক আছে, আমি আপনাদের ফুলফিল করে দেবো কাজ, এবং সেটা অ্যাক্রিলিক হোক, অয়েল পেন্টিং হোক, সেটা আমাকে টাইম দিয়ে আমি সেটা আপনাদের কাজ করে দেবো। এছাড়া যদি কেউ পেন্টিং শিখতে চাও, ছোটো বড়ো সবাই আমার সঙ্গে যোগাযোগ করবে, আমি প্রাইভেটলি ক্লাস করাই। এখন সিচুয়েশানটা অনেক বেটার হয়েছে, কোভিড সিচুয়েশানটা, তো এখন গিয়ে অসুবিধা নেই, করতে পারবো ক্লাস। এছাড়া কাজ দেখতে থাকুন, আমার কাজ আরও ইন ফিউচার, এটা নাম্বার ওয়ান কাজ আছে, এরপরে এটা আটটা কাজ পরপর আসবে। তো আপনারা প্লিজ আমার সঙ্গে থাকবেন, আর ছবি দেখবেন, পছন্দ করবেন, এবং আমাদের গ্রুপটা অবশ্যই ভিজিট করবেন। তো আমি আমার নাম্বারটা শেয়ার করছি আরেকবার, 9830237949। কোনো রকম পেন্টিং লাগলে বা কোনো রকম দরকার হলে আমার সঙ্গে যোগাযোগ করবেন, আমি আপনাকে সেটা করে দেবো। থ্যাংক ইউ। হাই এভরিবডি, আমি মানস মণ্ডল বলছিলাম। তো আমার একটা রিসেন্ট ভিডিও আপলোড হয়েছে, তো আমাদের একটা সাইটও, ওয়েবসাইটও তৈরি হয়েছে, তো সেটা সম্পর্কে আমরা ডিসকাস করছি। এটা আমার পেন্টিং আছে, আমি এই লাইনে প্রফেশনালি কাজ করি, আমি টিচিং করাই, আমার ছবি এক্সিবিশন করি, পেন্টিং বিক্রি করি, এছাড়া আমি পোর্ট্রেটের কাজ করি, পোর্ট্রেট অর্ডারের কাজ করি, আর পেন্টিং নিয়ে কাজ করি, নিজের ক্রিয়েটিভ পেন্টিং আছে, আর কারোর পার্টি অর্ডারের কাজ হলে সেটা আমি করি। তো আমার একটা ওয়েবসাইট আছে, আমার চারটে বন্ধু মিলে সেই ওয়েবসাইটটা বানিয়েছি, ওয়েবসাইটটা হচ্ছে www.stokesandcarve.com, www.stokesandcarve.com। আপনারা প্লিজ সবাই এটা ভিজিট করবেন, এখানে আমার ম্যাক্সিমাম পেন্টিংগুলো আপডেট দেওয়া আছে, পেন্টিংয়ের সাইজ, পেন্টিংয়ের মিডিয়াম সব দেওয়া, ডিটেলসে দেওয়া আছে। আমরা চারজন বন্ধু, আমি মানস মণ্ডল, সমরেশ, সঙ্গীতা আর পবিত্র, পবিত্র স্কাল্পচার, সমরের সঙ্গীতা পেন্টার, আমি একজন পেন্টার, আমরা চারজন মিলে এই ওয়েবসাইটটা তৈরি করেছি, বানিয়েছি। তো প্লিজ সবাই আপনারা ভিজিট করবেন এবং আপনারা ছবি দেখবেন। আমরা কলকাতা এখন এই মুহূর্তে কোভিড সিচুয়েশন অনেকটা নর্মাল, তো কলকাতা আমি এখন এই মুহূর্তে এক্সিবিশন করার চেষ্টা করছি, তারপর আউটসাইড অফ কলকাতা সেটাও চেষ্টা করব, দেখা যাক কোথায় কীরকম হল পাওয়া যায়। তো অর্ডারের পেন্টিং, অর্ডারের কাজ, কপি অর্ডারের কাজ, কপি পেন্টিং, কারোর পোর্ট্রেট এবং যে কোনো পার্টি অর্ডারের পেন্টিং রিলেটেড কাজ, অয়েল পেন্টিং, অ্যাক্রিলিক পেন্টিং আমি করে থাকি, আর আমি টিচিং করাই, বাচ্চা বড় সবাইকে পেন্টিং শেখাই। তো আপনারা দরকার পড়লে আমার সঙ্গে যোগাযোগ করবেন। আমার মোবাইল নাম্বার হচ্ছে 9830237949, 9830237949। এই নাম্বারটাতে আপনি ফোন করবেন রাত 10টার পরে, আর হোয়াটসঅ্যাপ করতে পারেন। পেন্টিং সম্পর্কিত যাবতীয় তথ্য এবং যাবতীয় ইনফরমেশান জানার জন্যে, বা পেন্টিং লাগলে, বা পেন্টিং কিনতে গেলে, বা পেন্টিং সম্পর্কে কোনো রকম নতুন কিছু জিজ্ঞাসা থাকলে আপনি আমাকে করতে পারেন। पेंटिंग हम दिखा रहे, कुछ एक्चुअली जो फ्रेमिंग नहीं हुआ था कोविड सिचुएशन में, मैंने पेंटिंग कुछ बनाया था, मेरा अपना तो वेबसाइट है, आपको बोल रहे अभी, और कुछ पेंटिंग वेबसाइट में मैंने डाला है, और कुछ नया पेंटिंग नहीं डाला है, तो अभी हम आपको दिखाते हैं इधर। तो मेरा जो पेंटिंग है उसका मैक्सिमम साइज आपका वो आपका 30 इंचीज बाई आपका 40 इंचीज बा 42 इंचीज का करीब होगा। तो मैक्सिमम मेड बाई एक्रिलिक एंड मिक्स मीडिया, मैक्सिमम मेड बाई एक्रिलिक, ह्यूमन फिगरेटिव वर्क।
सीरीज लॉक एंड की पहला वाला सीरीज था, और फिर उसके बाद था अलग अलग सीरीज आया था, इसमें आपका किड्स माइंड डिजूगा लूडो वो भी आया था पहले एकदम पहले, फिर उसके बाद आया था अभी माइंड के ऊपर एक सीरीज आया था, हाँ अभी चेस के ऊपर एक सीरीज आया था, चेस के ऊपर सीरीज मैंने शायद एक दो डाला था मेरा वेबसाइट में, जो मेरा मैंने वेबसाइट बनाया था उसका आपको लिंक आपको मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, www.stokesandcarbs.com ये मेरा ग्रुप एग्जीबिशन ग्रुप वेबसाइट है, मेरा तीन चार फ्रेंड्स से मिलकर बनाया है वेबसाइट, एक स्कल्पचर है नाम पवित्र बोल का उसका स्कल्पचर है, और समोरेश का पेंटिंग है, और मेरा संगीते सरकार मेरा फ्रेंड है उसका पेंटिंग है मेरा पेंटिंग है, तो एक पेंटिंग है अभी उसको दिखाते हैं आपको, क्योंकि रोल कैनवास में मैंने बनाया, अभी तो फ्रेमिंग नहीं किया क्योंकि रखने का जगह का एक सब प्रॉब्लम होता है, जब एग्जीबिशन होगा तब हम इसको फ्रेमिंग कर लेंगे, तो वही उसका भी एक सीरीज चल रहा था, एक ये पेंटिंग का क्या नाम है, ये पेंटिंग आपका एक मिनट चेकमेट फोर है, फोर है अभी जो दिखाएंगे आपको इधर, अभी जो दिखाएंगे आपको लाइट आपको ठीक आ रहा है, ये चेकमेट थ्री है, अच्छा चेकमेट थ्री, फ्रेमिंग करने से और देखने में सुंदर लगेगा, ऑब्वियसली फ्रेमिंग करने से और देखने में अच्छा रहेगा, लेकिन अभी तो मैंने अनफ्रेम किया है, फ्रेमिंग करेंगे एक साथ सब फ्रेमिंग कर देंगे, एक मेरा लेटेस्ट वर्क है एक चेकमेट 6 है, अच्छा अच्छा 6 ब्यूटीफुल हुआ है, सब कवर हो रहे हैं ना उधर से, ये चेकमेट 5 है, चेकमेट फाइव, किसी को अगर लेना हो तो कैसे ऑर्डर करेगा, मेरा वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो मेरा बार्स का रेडियो उसमें भी नंबर है, इधर भी नंबर आप दे देंगे बोला मेरा मोबाइल नंबर है, मैं मोबाइल से कांटेक्ट कीजिए, और इधर रोल कैनवास है कोई प्रॉब्लम भी नहीं है, रोल करके लेके चला जाएगा अपना फ्रेमिंग कर लेंगे तो बहुत इजी रहेगा, खराब नहीं होगा, खराब नहीं होगा, और कैसे करके मेंटेन करना है कैसे करके रखना है उसका घर कैसा है उसके हिसाब से मेंटेन बोल देंगे, मेरा अपना बना हुआ जो पेंटिंग है वो आप ले सकते हैं, और किसी का जो कोई अपना खुद का पेंटिंग है मतलब कोई खुद का ये वाला पेंटिंग बनाना चाहते हैं, कोई भी अपना गॉड एंड गॉडेस का कोई पेंटिंग बनाना चाहते हैं, कोई अपना मन से कोई भी बनाना चाहते हैं, कोई किसी का अपना पेरेंट्स का पोर्ट्रेट बनाना चाहता है हम पोर्ट्रेट का बना पोर्ट्रेट का ऑर्डर करते हैं पोर्ट्रेट बनाते हैं, कोई किसी का मतलब अपना खुद का काम बनाते हैं, कोई मतलब कोई भी अपना कोई भी पेंटिंग रिलेटेड कोई भी वर्क होगा तो मेरे को ऑर्डर देने से हम कर देंगे उसको, अच्छा ठीक है, और मेरा मतलब मेरा वेबसाइट में तो मेरा अपना पेंटिंग है लेकिन वो वाला काम मैंने उसमें नहीं डाला क्योंकि वो मेरा खुद का अपना काम है पर्सनल वर्क है कमर्शियल वर्क है, तो कमर्शियल वर्क भी हम करते किसी का पोर्ट्रेट कोई कॉपी वर्क हो किसी का पोर्ट्रेट बनाना हो कोई कोई किसी का पेंटिंग बनाना हो कोई मतलब आपका कोई ओल्ड मास्टर पेंटिंग है नहीं तो कुछ आपका क्रिएटिव कुछ पेंटिंग होगा कोई माइथोलॉजिकल पेंटिंग होगा तो हम बना देंगे उसको, अच्छा ये चेकमेट टू है, चेकमेट टू एक्रिलिक पेंट है, सब एक्रिलिक पेंटिंग है इसलिए इतना ग्लॉसी है, ग्लॉसी और फ्रेमिंग होने के बाद पूरा एकदम पूरा स्ट्रेट हो जाएगा इसमें कोई फोल्ड फोल्ड नहीं आएगा क्योंकि अनफ्रेम्ड है ना इसलिए ऐसा रोल करके मैंने रखा हुआ है, वैसे हो गया ना, हाँ ऐसा देखने में हो सर, अरे तो हमने पहले ही देखा था चेकमेट वन था, चेकमेट वन अभी भी सीरीज का दो पेंटिंग है, अभी अभी भी कोविड का चलते अब एग्जीबिशन नहीं कर पा रहे हैं, हाँ कोविड के हिसाब से मैंने एग्जीबिशन नहीं किया अभी तो थोड़ा नॉर्मल हो जाएंगे तो हम सबको एग्जीबिशन करेंगे कलकत्ता कलकत्ता बाहर भी करेंगे दिल्ली बाहर मुंबई और दूसरे दूसरे जगह में अपना ग्रुप में जो जाएंगे एग्जीबिशन करने के कॉम्बिनेशन करके हम करेंगे एग्जीबिशन, ये चेकमेट वन वन ठीक है, और इसके बाद नया नया जो आएंगे पेंटिंग हम मेरा वेबसाइट में इंफॉर्मेशन में हम वेबसाइट में हम डालते रहेंगे नया नया जो पेंटिंग आपने जो दिखाया है सब कुछ तो आप कुछ कुछ वेबसाइट में नहीं डाला तो कुछ कुछ मैंने वेबसाइट में डाल देंगे बाद में, और नया नया जो पेंटिंग आएगा वो भी हम वेबसाइट में मैं इंस्टाग्राम में फॉलो करना
मेरा फेसबुक पेज है मानस मंडल MANDL मानस मंडल का फेसबुक पेज है, इसमें से आपको मेरा फेसबुक पेज ना होने से बाद आप उधर का पेंटिंग देख सकते और आपको मेरा वेबसाइट में आप जाकर देख सकते, मैं इंस्टाग्राम फॉलो करना उधर में आप देख सकते। थैंक यू। अच्छा ये भी आपका वर्क है। हाँ, इसका क्या नाम है? ये आपका माइंड के ऊपर एक बनाया था मैंने, ड्रीम ऑफ रियलिटी वर्ल्ड का, उसका नंबर वन वर्क, एक नंबर काम। कुछ कुछ काम इस मेरे वॉल में रखा हुआ है, कुछ कुछ होल्ड हो गया। अच्छा, ये सब भी रेडी टू सेल? हां, सो माइंड के ऊपर कुछ काम था, उसको माइंड के ऊपर जो काम है ना उसके ऊपर रेडी टू सेल है। हां हां, ये मैंने पूरा फ्रेमिंग करके रखा हुआ है, ये भी देखिए फ्रेमिंग करके रखा हुआ है, इधर लाइट है ज्यादा, ये भी है।